दोस्तों स्वागत करता हूँ मैं आपका आप में जिसका नाम है मैकेनिकल दोस्त। दोस्तों ये जो आप सोच रहे हो कि रबड़ से क्या है भाई, बंदा क्या उठा के ले आया। दोस्तों ये रबड़ बहुत काम की है। अगर आपके पास वेस्पा और अप्रील है और आपका डबल स्टैंड है, जब आप डबल स्टैंड से अपनी गाड़ी उतारते हो टक की साउंड आता है, एक बहुत ही बेकार साउंड लगता है। चलते टाइम पे अगर कहीं ब्रेकर आए तो टक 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 करके एक साउंड आता रहता है स्टैंड में से। तो दोस्तों ये जो रबड़ होती है तो निकल गई होगी या ये टूट गई होगी। तो ये है दोस्तों, वो चीज़ छोटी थी, देख रहे हैं आप, छोटा सा पार्ट है बट ये बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान देता है आपकी स्कूटी में। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, और अगर कोई भी क्वेरी हो तो मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा, मैं पूरी हेल्प करूँगा आपको। थैंक यू सो मच दोस्तों।